Assalamu alaikum. Today we are going to discuss about the extrahepatic biliary atresia, as it is written here that this is the atresia. Atresia means, suppose this is a tubular structure in your body, and if there is a narrowing of this tubular structure like this, there is narrowing of this tubular structure. And in number two case, there can be the complete absence of lumen of this structure. If this is the tubular structure, its lumen is completely absent in this case. Atresia mein ya to us tubular structure ki narrowing hai ya phir uska lumen completely absent hai. This is atresia. As it is written here that this is extrahepatic biliary atresia, it means there is abnormal narrowing or complete absence of lumen of the extrahepatic bile ducts. In this case, I have explained you a lot about the anatomy of the bile duct, so I am supposing here that you people have concept of that extrahepatic biliary system and intrahepatic as well. Okay, so what is the reason of this extrahepatic biliary atresia, and in which people this occurs? Actually, it occurs at the time of the birth. This atresia starts at the time of the birth. So if you get the scenario of extrahepatic biliary atresia in your exam, most probably it will be a scenario of neonate or infant or any child. We can say that most probably it can be a neonate or it can be an infant. Now, what is its cause? It has got two causes. Its causes include, number one is the genetic factors, like there can be any mutation in the gene. Number two is the environmental factors. Environmental factors include any inflammatory process. कि आपकी जो bile duct है, suppose ये वाली bile duct है, इसके अराउंड कोई भी आसपास कोई भी इन्फेक्शन हुआ, वहाँ पर इन्फ्लेमेटोरी प्रोसेस स्टार्ट हो गया और उसने आपकी इस बाइल डक्ट को डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया, और डिस्ट्रक्शन की वजह से हमारे पास यहाँ पर नैरोइंग हो गई या फिर इसका ल्यूमिन कम्प्लीटली एबसेंट हो गया और एक्स्ट्रा हेपेटिक बिलेरी एट्रीजिया डेवलप हो गया. After that comes the classification. It has three types mainly. Let me show you another picture. You can see clearly in this picture here that in type 1, let me explain you the anatomy again, that if this is the liver, right, if this is the liver, from different segments of the liver are coming various intrahepatic ducts. Segment, different segments of liver say different intrahepatic ducts are in together, they make the two major ducts. Number one is the right hepatic duct and number two is the left hepatic duct, and they joins and form the common hepatic duct. From here cystic duct comes and this forms the common bile duct. After that, in type 1 atresia, there is atresia of common bile duct. In type 2, there is atresia of common hepatic duct, and in type 3, there is atresia of right and left hepatic ducts mainly. Okay, now what are its clinical features? Clinical features ko cram karne ki zarurat nahi hai. Suppose ke aapke paas yahan par atresia hai, there is narrowing of the common bile duct. I am supposing that this is type 1 extrahepatic biliary atresia. Yahan par kya hai aapke paas? Narrowing hai. What will happen? Your liver's function is to form the bile, and we need this डक्ट सिस्टम. हमें क्यों चाहिए ये डक्ट सिस्टम? ताकि वो आपके बाइल को लीवर से उठाकर आपके इस जीआईटी में पहुंचा दे, जीआईटी में या स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचा दे. नाउ इफ देयर इज एट्रीजिया ऑफ दिस कॉमन बाइल डक्ट, सपोज इट कैन बी ऑफ एनी डक्ट, बट सपोज दिस इज कॉमन बाइल डक्ट, सो व्हाट विल हैपन? दैट बाइल विल कम फ्रॉम हियर इंट्राहेपेटिक डक्ट्स इनटू द कॉमन हेपेटिक डक्ट, एंड इट विल कम ऑल्सो हियर, बट आफ्टर दैट there is narrowing, so it cannot pass down. This bile cannot pass down from here. So there will be pooling of the bile. Bile जो है वो यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा. Bile will also pool up in the liver. यहाँ पर आपके liver में भी इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा bile. Bile also contains the bilirubin. Now there is no passageway of bilirubin into this intestine. So the bilirubin will start going into the blood, and from blood it will start going into the kidney. Kidney जो है वो क्या करेगी? Kidney will form the glomerular filtrate, and in this glomerular filtrate now bilirubin levels are very much high, and your kidney will start excreting this bilirubin from your body because this is excessive in amount now. So your urine will become darker in color, dark urine. Number one feature is what? Number one feature is that there will be dark urine. On number two, your stool color is just like as it is because of the bilirubin. Because bilirubin comes in this intestine, and you know that stool also passes from here and formation occurs here, and so its color is because of the bilirubin. Stool ka jo actual color hota hai wo bilirubin ki wajah se hi hota hai, right? So now there is no bilirubin coming into your intestine and no bilirubin is going into your stool, so your stools are now pale colored, right? Pale colored stool is the other feature here. Okay,
एंड नंबर थर्ड फीचर हेयर इज द जॉन्डिस. वाई जॉन्डिस अकर? जॉन्डिस, वट जॉन्डिस मीन्स? जॉन्डिस मीन्स रेज्ड बिलिरुबिन लेवल्स इन योर सीरम, राइट? दिस इज जॉन्डिस. सो वेन देर इज पूलिंग ऑफ बाइल इन द लीवर एंड इन दीज डक्ट्स, ओके, सो बिलिरुबिन इज ऑल्सो पूल्ड अप हेयर. बिलिरुबिन, आई सेड दैट बिलिरुबिन विल स्टार्ट गोइंग इन टू योर ब्लड एंड और यू कैन से सीरम. सो देर आर रेज्ड बिलिरुबिन लेवल्स इन योर ब्लड. सो बिलिरुबिन इज द नंबर थर्ड फीचर हेयर. नंबर फोर्थ फीचर इज द प्रूराइटिस. दिस इज द मेजर कॉम्प्लिकेशन और मेजर क्लिनिकल फीचर, नॉट कॉम्प्लिकेशन. इसको याद रखना है कि इस केस में प्रूराइटिस भी होता है. एंड आई टोल्ड यू दैट बाइल्स फंक्शन, बाइल कम्स इन योर इंटेस्टाइन. वाई इट कम्स इन योर इंटेस्टाइन? आपके इंटेस्टाइन में बाइल क्यों आता है? बिकॉज इट हैज टू डाइजेस्ट द लिपिड्स. नाउ देर विल बी नो डाइजेशन ऑफ लिपिड्स और फैट्स. सो ऑल द फैट सॉल्युबल विटामिंस लाइक ए डी ई एंड के, दे आर कमिंग इन टू योर इंटेस्टाइन बट दे आर नॉट एब्जॉर्ब्ड हेयर. They are not absorbed and they are also going down into your stools. They are also being excreted into your stools. This is steatorrhea, that the release of these fat soluble vitamins or not fat soluble vitamins, release of fat in the stool is known as the steatorrhea, right? And steatorrhea in the fats, there is also vitamin D included. Vitamin D deficiency will occur as it is also coming in your stools and it can cause the osteomalacia in the child. It is also known as biliary rickets. So all these are clinical features. इनको cram करने की ज़रूरत नहीं है. Hope so कि आपको समझ आ गई होगी. After that, let us go to your book again. Here you can see के इसके DDs क्या हैं. DDs में हमारे पास अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन की डेफिशिएंसी आ जाती है. IV फीडिंग एसोसिएटेड कोलेस्टेसिस आ जाती है. IV फीडिंग एसोसिएटेड क्या है कि किसी पर्सन को आप पैरेंटरल न्यूट्रिशन दे रहे हो, IV लाइन आपने लगाई हो, इसके ज़रिए से आप उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर रहे हो. मे बी उस जो आप वो इतनी बैलेंस ना हो जो आपने IV लाइन लगाई हुई है, जो आप पैरेंटरल न्यूट्रिशन दे रहे हो उसमें मे बी फैट का कंटेंट ज़्यादा हो एंड इट कैन लीड टू कोलेस्टेसिस. कोलेस्टेसिस मीन्स दैट देयर इज स्टैग्नेशन ऑफ बाइल. बाइल जो है वो जिसमें आपका पुल अप हो जाता है, वो कंडीशन हो सकती है. इस केस में कोलीडोकल सिस्ट होके हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे. इट कैन ऑल्सो बी द डीडी ऑफ एक्स्ट्रा हिपैटिक बिलियरी एट्रीजिया. नेक्स्ट कम्स द इन्वेस्टिगेशंस कि कौन कौन सी इन्वेस्टिगेशंस आप करा सकते हो. द प्रीवियस वीडियो आई हैव टोल्ड यू ऑल द इन्वेस्टिगेशंस. अल्ट्रासोनोग्राफी के लिए मैंने डीपीटी निमोनिक बताया था और मैंने आपको बताया था डीपीटी स्टोन से याद रखना है. डी का मतलब है कि कोई भी डायलिटेशन या स्ट्रक्चर वगैरह आपको दिखा सकता है अल्ट्रासाउंड ईजिली. सो अल्ट्रासाउंड आप कराते हो, मोस्ट प्रेफर्ड इन्वेस्टिगेशन यही होती है. हाइडा स्कैन भी आप करा सकते हो. हाइडा स्कैन का मतलब यही था कि हम जब उस पर्सन को टेक्नीशियम, रेडियो एक्टिव टेक्नीशियम दे देते हैं, टेक्नीशियम जो है उसके अंदर एबिलिटी होती है कि ये जो हाइडा है, ठीक है, ये आपके जो गाल ब्लैडर है उसके अंदर पहुंच जाता है आधे घंटे के अंदर, और आधे घंटे बाद आप उसका स्कैन लेकर देखते हो तो वहाँ पर आपको वो सारा नज़र आ रहा होता है और एक घंटे के अंदर अंदर ये आपके इंटेस्टाइन तक पहुंच जाता है. लेकिन यहाँ पर इवन 24 घंटों के बाद भी हाइडा स्कैन आपको जब आप एक्सरे करते हो कोई रेडियो एक्टिविटी आपको नज़र नहीं आती 24 घंटों बाद भी, हाइडा देने के 24 घंटों बाद भी. बिलिरुबिन के लेवल मैंने बता दिया क्यों रेज्ड होंगे. एंड इंपॉर्टेंट वन हेयर इज एल्कलाइन फॉस्फेटेज लेवल्स, ये भी रेज्ड होंगे, ये डायग्नोस्टिक है. अदर इन्वेस्टिगेशन इज लीवर बायोप्सी, कि आप लीवर बायोप्सी कर सकते हो. यू कैन टेक अ स्मॉल पोर्शन ऑफ द लीवर एंड यू कैन एग्जामिन इट. लेट्स कम टू वर्ड इट्स ट्रीटमेंट. इसका ट्रीटमेंट हमारे पास क्या होता है? इसका ट्रीटमेंट होता है केसआई प्रोसीजर. केसआई प्रोसीजर में आप क्या करते हो, यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ. इन केसआई प्रोसीजर, केसआई प्रोसीजर में यहाँ पर आप देख सकते हो दिस इज द नॉर्मल स्ट्रक्चर. यू कैन सी दैट दिस इज द स्मॉल, दिस इज द ड्यूडेनम कमिंग एंड दिस इज द जेजुनम एंड एटसेट्रा. दिस इज द होल स्मॉल इंटेस्टाइन एंड at this structure, this is the duodenum again. This is the ligament of Treitz. Ligament of Treitz यहाँ पर होता है. ये peritoneum का एक band होता है जो कि duodenum और jejunum का जहाँ पर junction बन रहा है उस structure को support कर रहा होता है. अब आपने यहाँ पर क्या करना होता है, इस ligament of Treitz नीचे, ये अगर duodenum है तो आपको पता है इससे आगे आपके पास jejunum ही होगी. आपने क्या करना है कि ligament of Treitz से measurement करनी है और 15-20 cm distal from the लिगामेंट ऑफ ट्रीट्स आपने जेजुनम को कट करना है. जेजुनम को आप यहाँ पर लेट सपोज कट कर देते हो और जेजुनम का वो जो कट पोर्शन है उसको उठा के आपने लीवर के साथ अटैच कर देना. ये आपका लीवर था, इसके साथ आप ला के इसको अटैच कर देते हो. इसकी वजह से होता क्या है, अगर आप इस पिक्चर को देखें, इस पिक्चर को आप देखें
कि ये आपका लीवर था, ये आपका स्टमक है, यहाँ से ड्यूडिनम निकला, उससे नीचे हमारे पास जजनम होता है, राइट। अब आपने यहाँ पर क्या किया कि जो भी पोर्शन, जो एक्स्ट्रा हिपैटिक डक्ट्स यहाँ से लीवर से निकल रही थी और वहाँ पर हमारे पास एट्रीजिया था, आपने उन सारी डक्ट्स को ही काट दिया, डक्ट्स को निकाल ही दिया बॉडी से। और फिर आपने क्या किया कि लिगामेंट ऑफ ट्रीट्स की अगर यहाँ पर ड्यूडिनम जा रही थी, यहाँ पर लिगामेंट ऑफ ट्रीट्स था, उससे नीचे आपने 15-20 सेंटीमीटर मेयर करके आपने यहाँ पर एक रो लिम्ब बनाया। रो लिम्ब हमारे पास क्या होता है, वही जजनम का लिम्ब जो कि हमने काटा था, ठीक है। यहाँ पर आपने कट लगाया फॉर एग्जांपल, और कट करने के बाद उस लूप को उठा के आप ऊपर ले गए और आपने लीवर के साथ अटैच कर दिया। इसको कहते हैं हिपैटिको जजेनोस्टमी, के लीवर के साथ आपने जजनम को कनेक्ट कर दिया। हमारा पर्पज़ क्या था कि लीवर में बने हुए बाइल को आपने ड्यूडिनम के अंदर पहुँचाना है या स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर पहुँचाना है। अब आपकी डक्ट्स तो काम करना छोड़ गई, उन्होंने साथ छोड़ दिया, आपने उन डक्ट्स को निकाल के बाहर फेंक दिया और लीवर को डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया इस जजनम के साथ, ताकि जो भी बाइल बने हमारा मकसद पूरा हो जाए। उस बाइल को उठा के हमने लीवर से आपके इस जजनम के पास पहुंचा दिया, ताकि यहाँ पर डाइजेशन ऑफ लिपिड्स वगैरह हो और फिर ये आपके स्टूल में एक्सक्रीट हो जाए, उसको उसका नॉर्मल कलर दे दे वगैरह वगैरह। अच्छा, अब इसका आउटकम क्या होता है? आपके बुक में ये लिखा हुआ है कि इसका आउटकम ये है कि 8 हफ्तों से पहले पहले आपने इस बच्चे के अंदर ये वाली सर्जरी परफॉर्म कर देनी है। अगर आप नहीं करते हो, तो उसके अंदर सिरोसिस डेवलप हो जाएगी, और उसके बाद इस प्रोसीजर को करने का, हिपैटिको जजेनोस्टमी करने का, किस आई प्रोसीजर भी कहा जाता है, इसको करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसको हम रो एंड वाई हिपैटिको जजेनोस्टमी भी कहते हैं। रो लिम वो था जो कि हमने जजनम को काट के बनाया था, उसको फिर हमने लीवर के साथ अटैच कर दिया। क्यों 8 हफ्तों के बाद ये सक्सेसफुल नहीं है? क्योंकि इसके अंदर बाइल की स्टेसिस बहुत ज़्यादा हो रही होती है, बाइल लीवर के अंदर एक्यूमुलेट हो रहा है। और आपको क्या लगता है कि कोई भी जो नेचर से चीज़ हटके होती है वो अबनॉर्मलिटी ज़रूर कराती है, ठीक है। तो आपके लीवर का सिरहोसिस करा सकता है, इसलिए 8 हफ्ते से पहले पहले करना है। अगर कर देते हो, 90% चिल्ड्रन जो हैं वो 10 सालों तक सर्वाइव कर जाते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो उनकी डेथ 3 साल से पहले पहले हो जाती है। अब कोई ऐसा बच्चा जिसके अंदर ये प्रोसीजर फेल हो गया है, कामयाब नहीं रहा, तो उसके अंदर आप लीवर ट्रांसप्लांटेशन कर देते हो, या ऐसा बच्चा जिसमें 8 हफ्ते से ज़्यादा टाइम गुजर गया, आपको नहीं पता चला, या किसी भी वजह से आप ये प्रोसीजर के सारी प्रोसीजर नहीं कर पाए, तो आपने उसके अंदर लीवर ट्रांसप्लांटेशन की तरफ ही जाना होता है। एक दो चीज़ें और जो कि यहाँ पर रह गई हैं वो हैं एसोसिएटेड एनोमलीज। इसके साथ एसोसिएटेड एनोमलीज में वेना केवा एब्सेंट हो सकता है, प्री ड्यूडिनल पोर्टल वेन हो सकती है। प्री ड्यूडिनल पोर्टल वेन का मतलब है कि ड्यूडिनम है ये आपका, उससे उसके आगे से पोर्टल वेन गुजर रही होती है। इस कंडीशन में पॉलीस्प्लीनिया हो सकता है, मल्टीपल स्प्लीन हो सकती है, साइटस इनवर्सिस भी हो सकता है। साइटस इनवर्सिस का मतलब ये है कि नॉर्मली जो स्ट्रक्चर आपकी बॉडी के राइट साइड पर होते हैं वो लेफ्ट साइड पर आ जाते हैं, लेफ्ट साइड वाले राइट साइड पर आ जाते हैं। दिस इज़ दी पिक्चर, नहीं आई मेरे पास, सो थैंक यू वेरी मच।